रोस्टेड चना एक नेचुरल प्रोटीन। आप जानकर हैरान होंगे कि अगर आप इसको ड्राई रोस्ट करके और आप इसे पीस कर स्टोर कर लें और जब आप अपना नॉर्मल आटा गूँथते हैं व्हीट फ्लावर का, उसमें आप 50 ग्राम्स अगर रोस्टेड चना पाउडर जो आपने घर में ग्राइंड किया है उसे आप मिक्स करेंगे और आटा गूँथेंगे तो आपको पर रोटी में कम से कम 20 से 25 ग्राम का प्रोटीन आपके अंदर चला जाएगा। ये नॉन वेजिटेरियंस के लिए तो बड़ी बात नहीं है, लेकिन जो वेजिटेरियंस हैं उनके अंदर प्रोटीन को कंप्लीट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो वो एक रोटी